देखो। हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय वीडियो। गाइज, आज हमारे पास है एक तो ये अपना TPA 3255 600 वाट का क्लास डी एम्पलीफायर बोर्ड, और दूसरा है एक ये TPA 3116 120 प्लस 120 वाट क्लास डी एम्पलीफायर बोर्ड। आज मैं करूंगा इन दोनों के बीच कंपैरिजन और देखते हैं 24 वोल्ट 10 एम्पियर की सप्लाई पे कौन ज़्यादा बेटर साउंड निकालता है। ये चलता है 24 से 54 वोल्ट की सप्लाई पे, और ये चलता है 8 से 24 वोल्ट की सप्लाई पे। ये मिल जाएगा आपको 1,000 रुपये के अंदर अंदर, और ये मिल जाएगा आपको 3,000 रुपये के अंदर। इन दोनों की टेस्टिंग के लिए मैं यूज़ करूंगा अपने 10-10 इंच के सबवूफर, एक एक्सोर का और एक मिल्टन। टेस्टिंग में इसी करूंगा अपने ऑक्स से। मैं कनेक्शन करूंगा इस वाले बोर्ड के, इसको साइड में रखते ही इस वाले बोर्ड की कनेक्शन करूंगा। ये इसका पावर। चलो सारे कनेक्शन करते हैं और फिर कनेक्शन कंप्लीट है इसके, बिल्कुल रेडी है। ये देख लो, ये पॉजिटिव नेगेटिव स्पीकर वगैरह की सारे, ये पावर सप्लाई। चलो ऑन करते हैं अब इसको और प्ले करते हैं साउंड। ये हो गया, देख लो इसका फैन घूमने लग गया और इसमें भी लाइट आ गई। करते हैं अब इसका चालू। पहले करेंगे इसकी फ्रीक्वेंसी टेस्ट। जो शुरुआत में पंच आया था ना, वो देखना एक बार दोबारा। कौन की मूवमेंट देखो, ऐसे पता नहीं लगा। एक दूसरा सॉन्ग प्ले कर। हो गया कातिल तुम एस्कोबार गया, सोचिए पिंजरे की शेर गया। स्टेप पुलिस बनी तेरे शहर विच पहली गल निकल बनी। एक जीप खड़ी मेरी थाने ते विच बदले ते मैं तो या मेरा मैं चाहता हूं ये नवी दिखी रंग में चाहता हूं तेरे मेरा सोचा तुझे मैं तेरे बैठे फिर बोले तेरी ओ मस्ती पत्ती में तो मस्ती में पत्ती हीरो बहुत हैवी पंच है, बहुत ज्यादा। फटाफट करते हैं इस वाले बोर्ड के कनेक्शन और देखते हैं कैसे कनेक्शन भी हो गए। और ये देख लो, इसके साथ मैंने दो ये कैपेसिटर अटैच करे हैं। ये 35 वोल्ट 2200 माइक्रोफैरेड के दो से वॉल्यूम तेज करती है, एम्पलीफायर ऑफ हो जाता था, इसलिए मैंने ये फिल्टर कैपेसिटर लगाए हैं। और ये 24 वोल्ट 10 एम्पियर की अपनी एसएमपी है। और इसमें भी लाइट आ गई और इसमें भी लाइट आ गई। अब करते हैं पहले इसकी फ्रीक्वेंसी टेस्ट। ये देखो कितना हैवी पंच है, कितना मतलब। जो स्टार्टिंग में जो आया था ना फ्रीक्वेंसी, वो उस एम्पलीफायर से भी बहुत ज़्यादा थी। देखो, एक सेकंड दोबारा दिखाता हूँ। ये देखो,